ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਦ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਦ ਕਰਦੇ ਵੀ ਨੇ ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇਕੱਠੇ ਨੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਨ ਲਓ ਦੋ ਜਾਂ ਚਾਰ ਭਰਾ ਨੇ ਆਪਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੱਤ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੀ ਭਾਵ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਦ ਹੋ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਆਪਸੀ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਓ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਮਾਂ ਜਾਂ ਪਿਤਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਦ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਵਿਸ਼ਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਸੀ ਮੇਲ ਹੈ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਦ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਂ ਚ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਉਂਦਾ ਉਹ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਬੰਦਾ ਕਵੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜੇ ਜਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਅਨਸਰ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਹਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਜ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਜਾਂ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਵਿਚਾਰ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮੇਲ ਖਾਂਦੇ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆਏਗੀ ਨਾ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਹੋਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਦੀ ਪੱਗ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੱਥ ਪਾਏਗਾ ਨਾ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਦੋ ਭਰਾ ਨੇ ਭਾਵੇਂ ਚਾਰ ਭਰਾ ਨੇ ਉੱਥੇ ਇਕੱਠਾ ਹੋਣਾ ਪਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਪਿਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡਾ ਅਸਲ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਵਿਚਾਰਕ ਮਤ ਭੇਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਓ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮੀ ਸਤਿਪੁਰਖ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦਾਂ ਵਿੱਚ ਜੁੜਦੇ ਹਾਂ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ 24, 25 ਤੇ 26 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਹਰਾੜਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਨਕਸਰ ਕਲੇਰਾਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਇਹ ਬੜੀਆਂ ਕੌਮ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਤੇ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਸਿੱਖੀ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿ ਮਲਵਈ ਕੀਰਤਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਧਾਰਨਾ ਵਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਅਤਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਸਤਵਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਦੇਣ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਧੇ ਸਾਧੇ ਲੋਕ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰਾਗਾਂ ਦੀ ਸੁਰਾਂ ਦੀ ਤਾਨਾਂ ਦੀ
आलापा की समझ नहीं आती। कहने जेडे पेंडू लोग ने ना सीधे साधे उन्होंने लिए फिर सौखे ढंग तरीके नाल एक प्रचार की वक्रे तरह की आरंभता की गई। वो सी धारना वाला कीर्तन, एक शब्द की टेक लैनी, उस शब्द की टेक लैके फिर धारना बनाउणी, धारना बनाउणी, उस धारना नूं फिर तीन हिस्सों के विच पढ़िया जांदा सी। पहला कीर्तनिया बोलदा सी, भावे कोई भी सतपुरख होवे कीर्तनिया है सत्कार योग है, फिर भाइयों की वारी है, फिर बीबिया की वारी है। इस तरह मस्तवाणा साहब वाले जेडे महापुरख ने ना उन्हां दी धारना वाले कीर्तन दे विच बड़ी वड्डी देन है। ते गुरमुख प्यारियो, इसे तरह जेडे रब दे प्यारे सतपुरख नवें पुरश होंदे ने ना वह हमेशा ही इस संसार का इस जगत का भला चाहते होंगे। बड़े ऐसे सतपुरख ने जिन्हां दीआं ना यादां मनाईआं जांदीआं ने, बड़े ऐसे सतपुरख ने जिन्हां दे ना जन्म दिहाड़े भी मनाए जांदे ने। ते गुरमुख प्यारियो, पातशाह जी गुरबाणी विच फरमान करदे ने, कहिंदे धन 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 जन आया जिस प्रसाद सब जगत तराया, कहने उन्हां दा आउणा भी धन है, उन्हां दा रहना भी धन है, उन्हां दा संसार जगत विच्चों जाना भी धन है। हुण जिहड़ा धनता दे योग बन गया ना, हुण इह वेखो उह कोई छोटी शख्सियत नहीं हुंदी, बड़ी वड्डी ते महान शख्सियत होंदी है जिहड़ी धनता दे योग बनदी है। ते गुरमुखो, जदों तुसीं धानी कहता ते बाकी जिहड़े लफ्ज़ ने ना बड़े छोटे ते फिक्के पै जांदे ने इस धन दे अग्गे। ते गुरमुख प्यारियो, इसे धन दे नाल आपां ने एक नाम बनाया जिहड़ा कि वह नाम संत बाबा केहरदास जी कुकरां वालिआं दा बनिआ, धनता दे योग बणी। एक तां इह धन हो गिआ, एक हो गिआ माया रूपी धन जिहदे नाल एक घर दी परवरिश होंदी है, घर चलदा है, परिवार चलदा है, बच्चियां नूं पालिया जांदा है, सारा संसार दी आई चलाई है जिहड़ी उस धन नाल चलदी है, जिहनूं दूजे रूप विच माया जां पैसा भी कहिंदे आ। एक धन हो गिआ इह, एक धन हुंदा है जिहड़ा सतपुरखां ने ना नाम जप के धन नूं खटिआ हुंदा है, उस धन नूं कमाया हुंदा है, उस धन दे उह सतपुरख पात्र बणे हुंदे ने। ते जदों अमृत वेले अपने रोजाना लड़ीवार विचार चलदी है ना, बड़ी वार विचार कीती है कि जिहड़ी मनुख दी पात्रता ही है ना, ये मनुख नूं आप बनाउणी पैंदी है, पात्रता ही कह लो भावें योगता कह लो। आपां कहिंदे आ कि मैं फलानी जगह ते कम करदा ते पर मेरी ना तनखाह घट है, हुण ये कह लो कि महकमा एक ही है, एक महकमे दे विच दस बंदे काम कर रहे ने जां वीह बंदे काम कर रहे ने। जेकर आपां गल करांगे ना योगता दी, उत्थे
काम करन दे विच एक सुपरवाइजर है, एक मैनेजर है, एक असिस्टेंट मैनेजर है, एक उहदा ओनर है, उहदे थले फिर इंपलॉय काम करदे ने, ते उहनां नाल जिहड़ा तनखाह दा पे दा कंपैरिजन है ना जिहड़ा उह नहीं हो सकदा, क्योंकि उत्थे वेख्या जाएगा कि बंदा किन्नी क योग्यता रखदा है। जदों आपां वेखांगे एक वर्कर काम कर रहा 10,000 ते, एक वर्कर काम कर रहा 30,000 ते, एक 50,000 ते, एक 1,00,000 रुपये ते, एक 2,00,000 रुपये ते, ते गुरमुख प्यारियो फील्ड एक है, एको कंपनी है, सारे वास्ते रेगुलेशन असूल ने जेड़े वो एको जे ने, ते गुरमुख प्यारियो पर इत्थे फर्क कित्थे है? फर्क है असल विच योग्यता दे विच। किसे ने अपनी योग्यता जेड़ी वो वधाई नहीं, केवल 10,000 तक सीमित रह गया। किसे ने अपनी योग्यता थोड़ी जी वधाई और ये तनखा 30,000 रुपया होगी, 30,000 वाले ने योग्यता होर वधा ली और ये 50 होगी, 50 वाले ने योग्यता वधा ली और ये 1,00,000 होगी, 1,00,000 वाले ने योग्यता वधा ली और ये 2,00,000 होगी। इन्हां मनुख की अपनी योग्यता है, इउं कह लो जिन्ने क बंदा योग्य हुंदा है, जिन्ने क योग्य हुंदा है उन्ने क पैसे मिल जांदे ने। कहण तो भाव असीं इह नहीं कहना कि साडी माया घट है, असीं अपने आप वल ना हमेशा ध्यान देना है कि असीं ना अपनी योग्यता अपनी क्षमता वधाउणी शुरू करिए। जदों मनुख दी योग्यता ते क्षमता बढ़ जांदी है ना, ते उदों गुरमुख प्यारियो ये फिर क्यों ही नहीं कह सकदा कि तेनूं असीं इन्ने पैसे देंगे, अगला तेनूं खुश हो के ना कुछ भी दे सकता है। जिहड़े किसे दा दिल जित के, किसे दे दिल उत्ते राज करके खुशी नाल चीज नूं प्राप्त करना है ना, वो चीज विच ते एक मंगण वाली चीज विच बड़ा फर्क हुंदा है। एक वस्तु तुहानूं दित्ती किसे ने बड़ा खुश हो के बड़े प्रेम दे नाल, तुसी जदों वो वस्तु किसे कोलों फड़ोगे भी ना तुहानूं बड़ा माण महसूस होएगा, तुहानूं बड़ा फकर महसूस होएगा अपने आप ते, तुसी समझोगे कि मैं ना इस चीज दे जां वस्तु दे योग सां, मैनूं तां मिली है। एक तुसी चीज किसे कोलों लैणी है, मिन्नता करी जाओ, तरले करी जाओ, हाड़े कटी जाओ कि मैनू दे दे, उहदा फर्क हुंदा है, उहदी इन्नी वैल्यू नहीं पैंदी जिन्नी वैल्यू एक अपने आप चीज भेटा करन वाली वस्तु दी पैंदी है। आपां गल कर रहे सी योग्यता ते क्षमता दी, बंदा ये ना कहे कि मेरे पैसे वधाओ, मैनू माया दिओ, कहण तो भाव बंदा अपने आप दे उत्ते स्टडी करे कि मेरे विच घाट की है, मेरे विच कमी की है, मैं इस घाट नू इस कमी नू पूरा करांगा ते मैं उस मनुख दे उस बंदे दे बराबर पहुंच सकदा। पटियाले पंजाबी यूनिवर्सिटी दे विच ना, पटियाले वाली यूनिवर्सिटी कहिंदे ने, वैसे वो है बहादुरगढ़, उत्थे सानू ना एक बजुर्ग मिलिया, असी गुरसिख जाण के उहनूं फतेह बुलाती, जदों गुरसिख जाण के उहनूं फतेह बुलाती उहने भी सानू वेख्या कि बाणे विच ने, मेरे नाल इहनां दे विचारक जिहड़े मतभेद ने ना वो मिल जाणगे,
उन्हें अपनी गल्लां साडे नाल सांझियां कीतियां। जेकर आपां उन्हां दी पढ़ाई दी उन्हां दी स्टडी दी गल करिए फिर साडे तों बहुत उच्चे सी, बड़े महान सी ते बड़े विद्वान भी सी। उन्होंने साडे काम बारे पुछया, परिवार बारे पुछया, कित्थे रहिंदे हो, की करदे हो, किन्ना कमाउंदे हो, घर किवें चलदा है, परिवार किवें है। ये सियाने मनुख की निशानी होंदी है। जदों तुहानू किते मिलेगा ना उन्हें तुहानू सारी गल की डिटेल पुछनी होंदी है। जदों उन्हें सारी गल पुछी दसिया फिर कई बार ना हाण नूं हाण टक्कर जांदा हुंदा है। असीं दो जाने सी ते जिहड़ा मेरे नाल दा साथी सी उहने भी उस बजुर्ग नूं पुछणा कीता। लगभग 60-65 साल दी उम्र सी उहदी। जदों उहनूं पुछिया कि तुसीं इत्थे किवें, कहिंदे मैं फिरोजपुर दे इलाके दा, मैं फिरोजपुर के इलाके तो ना इत्थे पंजाबी यूनिवर्सिटी के विच कहने स्टडी करन वास्ते आया। उम्र किन्नी है? 65 साल दी। फिरोजपुर के इलाके विचों कहने मैं पंजाबी यूनिवर्सिटी के विच कहने 65 साल की उम्र है, कहने मैं पढ़न वास्ते आया, मेरे पेपर एग्जाम चल रहे ने। ते गुरमुख प्यारियो जदों इन्हां गल्लां वल वेखदे आ ना फिर असीं अपने आप दे वल जदों वेखदे आ फिर वेखदे आ असीं तां कुछ भी नहीं। साडी स्टडी जां साडे पंजाबियां दी कह लो किन्नी कु हुंदी है, जां इह कह लो साडे बच्चे जां साडे मुंडे सब तों घट पढ़दे ने, कुड़ियां सब तों वध टॉप करदियां ने, उच्चे लैवल ते जांदियां ने। कुछ दिन पहला एक मोगे की बच्ची है जेड़ी कली कली किसान की धी है, इको ही है। 18 साल की उम्र विच छोटी उम्र के विच पहली पायलट बनी है। कहने तो भाव बच्चियां बहुत तरक्की कर दी है, बड़ी हिम्मत कर दी है। ते गुरमुख प्यारियो कहने तो भाव उस बजुर्ग का कहना सी कहना मैं फिरोजपुर के इलाके तो ना केवल इत्थे पढ़ने वास्ते आया, मेरा तीजा साल है मैं पढ़ रहा। कहने बस आही साल है, 6 महीने मेरे बाकी रहिंदे ने। कहने उस तो बाद हुण भी मैं जॉब करदा प्राइवेट ऑनलाइन, कहिंदे सारा कुछ मैं लैपटॉप ते करदा, पर उस तो बाद भी कहिंदे जॉब करनी है। 65 साल की उम्र के विच वेखो किन्ने किन्ने वड्डे हौसले। असी 20 साल की उम्र विच 30 साल की उम्र विच ये कहने कि मैं ना बड़ा तंग हाँ, घरों बड़ा दुखी हाँ, छोटे छोटे बच्चे ने, परिवार नहीं चलता, परिवार नहीं पालिया जाता। पुछ लो हाल तो बुरा हाल है, पुछ के वेख लो। कहिंदा मैं ना बस इउं जी करदा किहड़ा समा होए मैं फाह लैके मर जा। ये साडा हाल है जिहड़ा समा अज चलदा है ना। तुसीं किसे नूं हाल पुछ लिया ये समझ लो तुसीं अपनी जान नूं स्यापा आप ही पा लिया। कहण तों भाव अपने गुरु जी दी मत दे मुताबक चलीए, पातशाह नूं कहीए कि पातशाह जो गुर कहै सोई भल मानो हर हर कथा निराली। पातशाह ये सानू बत दे दे कि जेड़ा कुछ तुसी कहोगे असी मन्नांगे। ये सानू जाच आउनी चाहिए है, ये आउनी भी गुरु कोलों है, गुरु दी संगत करके। ते आओ हुण आपां बहुत ही प्रेम वाली रूह अति सत्कार योग संत बाबा प्यारा सिंह जी सिरथले वाले महापुरख असी इन्हां दे नाल ना इन्हां नूं वैसे मिलदे हुंदे सी गुरद्वारा परमेश्वर द्वार साहिब। उदों ये महापुरखां दे कोल ना कीर्तन करन जांदे सी,
ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਢੱਡਰਿਆਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਹੋਣੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਨਾਮ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦਾ, ਬਾਬਾ ਪਿਆਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ, ਇਹ ਢੱਡਰਿਆਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਨੀ, ਬਾਬਾ ਪਿਆਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਿਰਤਲੇ ਵਾਲੇ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸਤਤ ਕਰਨੀ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਸਟੇਜਾਂ 'ਤੇ, ਬੜਾ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਕਮਾਇਆ। ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਪਡੇਟ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮਿਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਇੰਨੀ ਜਾਣ ਪਹਿਚਾਣ ਨਹੀਂ ਸੀ। 8 ਸਾਲ ਸਮਾਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਲਾ ਕੇ ਆਇਆ ਅਤੇ ਬੜੀ ਵਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੱਡੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਥੱਲੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸੁਣਿਆ। ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲਗਭਗ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 14-15 ਸਾਲ ਤੋਂ। ਅਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਕੇਰਦਾਸ ਜੀ ਕੁਕਰਾਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਪ੍ਰਸਾਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ। ਆਓ ਹੁਣ ਸਾਰਿਆਂ